रेगिस्तान के बीच एक छोटा सा तोता रहता था। चारों तरफ बस गर्मी और रेत थी, लेकिन तोता हिम्मत नहीं हारता था। एक दिन उसे एक सूखा सा बीज मिला। सबने कहा, यहाँ कुछ नहीं उगेगा, पर तोते को भरोसा था। वो रोज दूर के तालाब से अपनी छोटी चोंच में पानी लाकर बीज पर डालता रहा। धीरे धीरे मिट्टी नर्म हुई और एक नन्हा सा अंकुर निकल आया। कुछ ही हफ्तों में वो अंकुर एक हरा भरा पेड़ बन गया। आज वो पेड़ छाया देता है, पंछी कहचहाते हैं और सब याद रखते हैं, एक छोटे तोते का